नमस्कार दोस्तों, आज फिर से मैं जगमोहन सचदेवा आप सबके सामने फेसबुक लाइव में आप सभी का स्वागत करता हूं। आप सबके सामने मैं उपस्थित हूं। जो भी आपके सवाल हैं वो रेकी से रिलेटेड हों, सातों चक्रास से रिलेटेड हों, ऑरा से रिलेटेड हों या किसी फिजिकल प्रॉब्लम से रिलेटेड हो, एक्यूप्रेशर के बिंदुओं को अगर आप जानना चाहें तो आज आप यहाँ पर अपने सवालों को पूछ सकते हैं। और जिन भी सवालों के जवाब मुझे आते होंगे, जिन भी चीज़ों में मैं आपकी यहाँ पर बैठकर सहायता कर सकता हूँ, मैं डेफिनेटली आपको गाइड करूँगा। एक मेरे को पेन भी दे दिया जाए, मार्कर वाला। तो दोस्तों, जो भी आपके सवाल हैं वो हाथों पर एक्यूप्रेशर करके या अपने चक्रास को ऊर्जान्वित करके, अपने ऑरा को ऊर्जान्वित करके आप कैसे अपने जीवन को बेहतर बना सकते हैं, अपने आप को निरोगी बना सकते हैं, आप अपने सवाल यहाँ पे पूछ सकते हैं। जब तक यहाँ पर पहला सवाल आता है तब तक हम लोग शुरू करेंगे एक बहुत ही साधारण सी समस्या से, जिस समस्या का नाम है एलर्जिक रेनाइटिस, जिसमें व्यक्ति को रोज छींकें आती हैं, नाक में इरिटेशन होती है, खुजली होती है और व्यक्ति खूब छींकें मारता है और छींकों का लेवल बढ़ता ही चला जाता है और उन्हें फिर अल्टीमेटली एंटी एलर्जी मेडिसिन का उपयोग करना पड़ता है। तो दोस्तों, ऐसे कौन से एक्यूप्रेशर के बिंदु हैं जिनके माध्यम से आप इन छींकों की समस्या से परमानेंट निजात पा सकते हैं? आइए सबसे पहले उन्हीं के बिंदुओं से शुरू करते हैं। आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर मत के हिसाब से ये जो आपकी रिंग फिंगर है, रिंग फिंगर का जो मिडिल जॉइंट है, यह आपके लेफ्ट नॉस्ट्रिल और राइट नॉस्ट्रिल से जुड़ा हुआ है। यानी अगर छींकों का इलाज करना है, आपको दोनों रिंग फिंगर के पित्त जॉइंट, मिडिल जॉइंट का इलाज करना है। तो किस तरह से ट्रीट करेंगे, आइए जानते हैं। तो बहुत सिंपल चीजें मैं बताऊंगा, बहुत सिंपल तरीके बताऊंगा ताकि आप घर बैठे अपना उपचार कर सकें। और मेरी रिक्वेस्ट आप सभी से ये है कि जो भी यहाँ पर मैं उपचार के बिंदु बताऊं उनको आप कागज पेन लेके जरूर नोट कर लीजिए, ताकि कोई भी व्यक्ति अगर इन समस्याओं से ग्रसित है, आप उनको ये एक्यूप्रेशर के बिंदुओं के माध्यम से ठीक करें और उनकी ब्लेसिंग का हिस्सा बने। अब देखिए क्या करना है, मेथी के दानों को इस तरह से टेबल पे बिछा लेना है और डॉक्टर टेप लेंगे। ये इस तरह की डॉक्टर टेप आसानी से केमिस्ट से मिल जाती है और इस डॉक्टर टेप के ये इस तरह से इन सीट्स पर रखेंगे ऐसे, और ये जो रिंग फिंगर का पित्त जॉइंट है, इस पर इस तरह से बांध देंगे। ये दोनों रिंग फिंगर पर आपको बांधना होगा। मैंने एक रिंग फिंगर पर लगाकर दिखाया है, आपको दोनों रिंग फिंगर पर इसे लगाना होगा। जिस दिन से आप ये लगाना शुरू करेंगे उस दिन से ही आपको छींकों में आराम आना शुरू हो जाएगा। लेकिन परमानेंट रिजल्ट के लिए मेरा सजेशन रहता है कि कम से कम आप 3 महीने इस उपचार को जरूर कंटिन्यू करें। एक सवाल आया, व्हाट इज द मोस्ट इफेक्टिव डेली रेकी प्रैक्टिस टू कीप ऑल चक्रा अलाइंड एंड चार्ज्ड? बहुत ही मैं कहूँगा अच्छा सवाल है पिनाकिन तेंदुलकर जी का। जो हमारे सातों चक्रा हैं, देखिए, क्राउन चक्रा, थर्ड आई चक्रा, थ्रोट चक्रा, हार्ट चक्रा, सोलर चक्रा, सैक्रल चक्रा एंड रूट चक्रा। जो हमारा क्राउन चक्रा और थर्ड आई चक्रा है, ये हमारे नर्वस सिस्टम को भी मैनेज करता है
पांचों सेंसेस को भी मैनेज करता है, मेमोरी को मैनेज करता है, टेंशन, स्ट्रेस, एंजाइटी, इंसोम्निया, और जो आँख का देखना, नाक का सूंघना, जीभ का स्वाद लेना, कान का सुनना और त्वचा का सेंस करना, इन सबको भी देखता है। थ्रोट चक्रा जो थायराइड को देखता है और कम्युनिकेशन स्किल को देखता है, एक्सप्रेशन को देखता है। हार्ट चक्रा जो ब्लड सर्कुलेशन और रेस्पिरेटरी सिस्टम को देखता है। सोलर चक्रा जो डाइजेस्टिव सिस्टम को देखता है। सैक्रल जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम को, रूट चक्रा जो आपके पूरे शरीर की हड्डियों को और एक्सक्रीशन को देखता है। तो दोस्तों इन सातों चक्रों को चार्ज करने के लिए एक तरीका तो होता है कि ये जो 7 चक्रा के पिरामिड जो उन्हीं रंगों के हैं, जैसे क्राउन चक्रा जो है वो वॉयलेट कलर से, थर्ड आई चक्रा इंडिगो कलर से, थ्रोट चक्रा ब्लू कलर से, हार्ट चक्रा ग्रीन कलर से, सोलर चक्रा येलो कलर से, सैक्रल चक्रा ऑरेंज से और रूट चक्रा रेड से उजागर होता है। तो सातों चक्रास पर आप इन पिरामिड्स को रखकर 21 मिनट रेकी में चोकुरे सबसे पहले बनाएंगे टू रिमूव ऑल द नेगेटिव एनर्जीज। फिर आप सेहेकी सिंबल बनाएंगे ताकि सारे चक्रास की ऊर्जाएं संतुलित हो, और पुनः चोकुरे बनाएंगे ताकि जितने भी चक्रास हैं ये अलाइंड हो जाएं और ऊर्जान्वित हो जाएं। तो ये बड़ा सिंपल सा प्रोसेस है, 21 मिनट इसमें लगते हैं। अगर आप रेगुलरली करते हैं तो आपके सातों चक्रास ऊर्जान्वित होंगे, आपका ऑरा स्ट्रांग हो जाएगा और आपकी देह भी निरोगी रहेगी। अब यहाँ शालू जी ने पूछा है कि अगर यूटीआई यूरिन इन्फेक्शन बार बार हो जाता हो, बर्निंग होती हो और पेन होता हो ड्यूरिंग यूरिनेशन, तो उसके लिए क्या करना है। तो दोस्तों इसमें मैं आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर का बड़ा सिंपल सा ट्रीटमेंट आपको बता रहा हूँ। ये आपको राइट इंडेक्स फिंगर के अपर जॉइंट पर करना है। ध्यान रखिएगा, जब मैं यहाँ पर राइट इंडेक्स फिंगर बोल रहा हूँ इसका मतलब आपको राइट इंडेक्स फिंगर पे ही इलाज करना है। हो सकता है आपको देखने में ये लग रहा हो कि मैं लेफ्ट हैंड पे इंडिकेशन दे रहा हूँ, बट आपको राइट पर ही इलाज करना है। इसमें क्या होता है कि जो येलो वाइट मैग्नेट होते हैं जिन्हें हम ब्योल मैग्नेट कहते हैं, जिसकी एक साइड येलो और दूसरी साइड वाइट होती है। अब हमें करना क्या है, डॉक्टर टेप लेंगे, देखिए 1 और ये 2। एक टेप पर आपको एक मैग्नेट लगाना है। लगाना किस तरह से मैं अभी आपको क्लोजअप में दिखा दूंगा। जब आप मैग्नेट लगाओगे टेप पर तो ये एक मैग्नेट इस तरह लगाना है कि सफ़ेद मैग्नेट हम स्किन को लगा सकें। येलो वाली साइड आपने टेप पे चिपका दी और दूसरी साइड जब लगाएंगे तो 2 येलो और 1 वाइट मैग्नेट यहाँ दिखना चाहिए। ये स्किन को टच कराए जाने हैं। अब देखें जो राइट इंडेक्स फिंगर है उसमें लगाने के बाद मैं आपको दिखा रहा हूँ ताकि आप इसी तरह से सेम यूरिन इन्फेक्शन के लिए ट्रीटमेंट बताया जा रहा है। देखिए सेंटर में वाइट है, मिडिल फिंगर की तरफ वाइट है और अंगूठे वाली साइड में येलो है। ये 3 मैग्नेट फ्रंट साइड में लगेंगे और 1 मैग्नेट बैक साइड पे लगेगा। ये पीछे से देखिए, देखने में येलो दिखेगा। यह ट्रीटमेंट यूरिन इन्फेक्शन का ट्रीटमेंट है। जिस दिन आप पहले दिन लगाएंगे उसी दिन से आपको जो यूरिन करने में पेन या जलन होती है उसमें आराम आना शुरू हो जाएगा। ट्रीटमेंट को 3 से 5 दिन रोज 6 घंटे कम से कम आप ये मैग्नेट लगाते जाइए। इससे होगा ये कि एक तो यूरिन इन्फेक्शन ठीक हो जाएगा प्लस आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी जिससे बार बार यूरिन इन्फेक्शन ना हो। अनिरुद्ध जी ने बताया है कॉन्स्टिपेशन के लिए इलाज पूछा है कि डेली मोशन हो। इसके लिए क्या है, आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर में जो आपकी राइट स्मॉल फिंगर है उसका जो अपर जॉइंट है यह लार्ज इंटेस्टाइन को रिप्रेजेंट करता है। और आपको क्या करना है, 3 और 3 6 मैग्नेट लगते हैं इसके लिए और मैं लगाकर आपको दिखाता हूँ। जिसको भी कॉन्स्टिपेशन की समस्या रहती है वह सभी ये 6 पॉइंट लगाने अभी सीख लीजिए और कॉन्स्टिपेशन की जो समस्या है उससे परमानेंट निजात पाइए। ये बहुत ही आसान और कारगर इलाज है।
बहुत ही आसान और कारगर इलाज है। देखिए, राइट हैंड की स्मॉल फिंगर के अपर जॉइंट पे 3 मैग्नेट इस तरह लगेंगे। देखिए, सेंटर में वाइट, इस कॉर्नर में वाइट और रिंग फिंगर वाली साइड में येलो। देखिए, सेंटर में वाइट मैग्नेट है, ये आउटर साइड में भी वाइट मैग्नेट है और रिंग फिंगर वाली साइड में इनर साइड पे येलो मैग्नेट है। अब इसी की बैक साइड पे आपको 3 मैग्नेट लगाने हैं। अब देखें, अगेन यहाँ जो ये बाहर वाली साइड है, यहाँ येलो, यहाँ वाइट, सेंटर में येलो और रिंग फिंगर वाली साइड में भी येलो। तो बैक साइड में 1 और 2 येलो और 1 वाइट लगेगा। जब फ्रंट साइड में आएंगे तो यहाँ पे येलो, सेंटर और इस कॉर्नर में वाइट लगेगा। तो इस तरह ये 6 मैग्नेट लगाने से आप कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम से रिलीफ पा सकते हैं। कॉन्स्टिपेशन में ये है, अगर आपको जनरल अभी रिसेंट कॉन्स्टिपेशन हुई है, 15-20 दिन, महीने से है, तो आपको 2-3 दिन ही इलाज करना पड़ेगा। लेकिन अगर कॉन्स्टिपेशन आपकी टेंडेंसी है, मीन्स 5-10 साल हो गए और आपको कॉन्स्टिपेशन रहती है, तो आपको 1 से 1.5 महीने तक लगातार इलाज जरूर करना चाहिए, ताकि ये कॉन्स्टिपेशन की जो समस्या है आपकी पूरी तरह से ठीक हो जाए। प्रिया शर्मा जी ने पूछा है, इंक्रीज क्रेटिनाइन लेवल एंड यूरिया। तो प्रिया जी, इसमें ना हमें थोड़ी सी पेशेंट की डिटेल चाहिए होगी। पेशेंट की एज कितनी है, किडनी का साइज क्या है, क्रेटिनाइन लेवल कितना है, ब्लड यूरिया कितना है, उनका कैल्शियम लेवल कितना है और हीमोग्लोबिन कितना है, क्या उनको डायबिटीज तो नहीं है, उनके पैरों में वाटर रिटेंशन तो नहीं है, उनका यूरिन का आउटपुट कितना है, उनको डायलिसिस तो नहीं हो रहा। ये सारी चीजों की डिटेल हमें चाहिए होगी प्रिया जी, तब इसका उपचार हो पाएगा। तो ये बेहतर रहेगा कि इसके लिए एक पर्सनल कंसल्टेशन ली जाए। अच्छा, एक आप सबको खुशखबरी मैं देना चाहूंगा कि 12 और 13 अक्टूबर को मुंबई में हम लोग का सेंटर ओपन हो रहा है। अभी तक बॉम्बे में हमारा अपना कोई सेंटर नहीं था, दिल्ली में मेन सेंटर था, बॉम्बे में रेगुलर हमारी ट्रेनिंग होती थी। अब बॉम्बे में भी 12 और 13 अक्टूबर को हमारा सेंटर ओपन हो रहा है। ओपनिंग वाले जो ये 2 दिन है, इसमें रेकी की ट्रेनिंग आप लोग को प्रोवाइड कराई जाएगी, फर्स्ट डिग्री एंड सेकेंड डिग्री, सिर्फ 2100 रुपए में। और आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर की ट्रेनिंग प्रोवाइड कराई जाएगी 2 दिन की, वो भी सिर्फ 2100 रुपए में। और जो भी जिना रेकी और आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर ये दोनों ट्रेनिंग को अटेंड करेगा, उसे जो अभी मैंने 7 चक्रास को ऊर्जा देने वाले पिरामिड बताए थे, वो कॉम्प्लीमेंट्री दिए जाएंगे। अब सवाल आगे और आ चुके हैं। गीता जी का कहना है, लेग में पेन है और फिट में पेन है, तो क्या करें। इसके लिए मेरा सजेशन रहता है, ये इस तरह की एक्यूप्रेशर या सुजोक रिंग इसे कहा जाता है। कई से एक्यूप्रेशर रिंग के नाम से जानते हैं, कई से सुजोक रिंग के नाम से जानते हैं। इसे आपने मिडिल फिंगर और रिंग फिंगर, इस पे आपने इसको रेगुलर 1 से 3 मिनट तक दिन में 2 बार करना होता है। मिडिल फिंगर और साथ ही साथ में रिंग फिंगर, इन दोनों फिंगर पर आपको 1 से 3 मिनट तक दिन में 2 बारी करना शुरू कर दें। और मेरा एक और सजेशन है, जितने भी लोगों को हड्डियों में दर्द रहता है, टांगों में दर्द रहता है, नस पे नस चढ़ती है, मसल क्रैम्प हो रहे हैं, हेयर फॉल की समस्या है, इन सबको अपना विटामिन डी जरूर चेक कराना चाहिए। अगर विटामिन डी कम है तो उसे डेफिनेटली खाना चाहिए। आगे सवाल आ चुका है, अगर कोलेस्ट्रॉल हाई हो तो क्या करना चाहिए। देखिए, हाई कोलेस्ट्रॉल के लिए सबसे पहले मेरा सजेशन रहता है कि एक्यूप्रेशर की इस तरह की ब्लू कलर की बॉल आती है। आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर ये कहता है कि ब्लू कलर जो है अग्नि तत्व का होता है। और आपको खाना खाने से 20 मिनट पहले, जब भी आप खाना खाते हैं, लंच, डिनर, ब्रेकफास्ट, जब भी आप खाना खाते हैं, उससे 20 मिनट पहले आपको 1 से 3 मिनट तक इस बॉल को इस तरह से स्टिमुलेट करना चाहिए। ये हो गया पहला काम। ये मैं आपको जो ट्रीटमेंट बता रहा हूँ, ये कोलेस्ट्रॉल को ठीक करने का ट्रीटमेंट बता रहा हूँ।
इसके बाद आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर मत के हिसाब से ये जो लेफ्ट इंडेक्स फिंगर है इसका मिडिल जॉइंट ब्लड को रिप्रेजेंट करता है और इसका जो लोअर जॉइंट है यह लिवर को रिप्रेजेंट करता है। तो आपको एक मेथी की रिंग मिडिल जॉइंट पर और एक मेथी की रिंग लोअर जॉइंट पर बांधनी होती है। ये मेथी के दानों को टेप पर लगाना है। टेप पर लगाने के बाद एक मेथी की रिंग यहाँ मिडिल जॉइंट पे लगाएंगे और एक और मेथी की रिंग इस तरह लोअर जॉइंट पे लगाएंगे। 6 घंटे के लिए आप इसे लगाना शुरू करिए और अपनी डाइट को थोड़ा सा रेगुलेट करिए। 1.5 महीना ये ट्रीटमेंट करने के बाद आप दोबारा चेक करेंगे तो आप देखेंगे कि आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल नॉर्मल आ गया। बॉम्बे के सेंटर का एड्रेस नेहा जी ने पूछा है, बॉम्बे में सेंटर, तो ये हम लोग का जो सेंटर ओपन हो रहा है ये अंधेरी ईस्ट में ओपन हो रहा है। उसकी पूरी लोकेशन, पूरे एड्रेस के लिए आप लोग हमें संपर्क कर सकते हैं, आपको पूरा एड्रेस दे दिया जाएगा। 12 और 13 अक्टूबर वहां पे रेकी की ट्रेनिंग 1st एंड 2nd लेवल की और आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर की ट्रेनिंग दी जाएगी, जिसमें जो 10 तत्वों के सिद्धांत पर आधारित है। अब सवाल यहां पर आया है कि L5 में ऑपरेशन करवाया है, 1 साल हो गया, L4 L5 के बीच में गड्डी बाहर आ गई थी, वो निकाल दी है। ये तो आपने बता दिया, पर तकलीफ क्या है ये आपने यहाँ पे मेंशन नहीं की, तो मैं चाहूँगा कि आप यहाँ पर अपनी तकलीफ भी बताएं ताकि हम आपको संपर्क कर सकें। कौन से नंबर पे कांटेक्ट करें? तो 99903255 या 9899031555। ये नंबर इसके एंड पे, वीडियो एंड होने पर इसके जो ऊपर हम लोग का टैग होता है उसमें हम ये नंबर मेंशन कर देंगे। यहाँ पे पूछा जा रहा है कि अगर किसी व्यक्ति को स्पॉन्डिलाइटिस है तो उसे क्या करना है। इसके लिए आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर कहता है कि जो आपकी राइट कलाई है, ये जो आपकी राइट रिस्ट है दोस्तों, ये आप बिल्कुल नोट कर लीजिए, ये बहुत ही इफेक्टिव और कारगर चीज मैं बताने जा रहा हूं। राइट कलाई में जो ये पीछे का हिस्सा है ये सर्वाइकल को ठीक करता है और राइट कलाई में जो ये सामने का हिस्सा है ये लोअर बैक को ठीक करता है और आगे और पीछे मिला के पूरी की पूरी स्पाइन को ठीक करता है। अगर अभी किसी को गर्दन में दर्द है, अगर अभी किसी को कमर में दर्द है, या अगर अभी किसी को गर्दन में और कमर में दोनों जगह दर्द है, तो जो मैं अभी आपको उपचार समझा रहा हूं आप इसे करिए और उसका फीडबैक हमें अभी 5 मिनट बाद जरूर दीजिएगा। देखिए ये राइट रिस्ट में जिनको भी गर्दन में दर्द है, आपको क्रीम ऑयल लगा के इसकी बैक साइड की इस तरह मसाज करनी है जहां ये कलाई का जोड़ है। आप 1 से 2 मिनट ही करेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी गर्दन बिल्कुल रिलैक्स हो गई है, उसका पेन चला गया है और उसके मूवमेंट में आपको बेटरमेंट लगनी शुरू हो जाएगी। इसी तरह जितनों को पीछे कमर में दर्द रहता है, लोअर बैक में पेन रहता है, अब उनके लिए क्या करना है, ये फ्रंट साइड पे क्रीम ऑयल लगाना है और इस हिस्से को आपने अच्छी तरह मलना है। और जिन लोगों को आगे और पीछे दोनों तरफ तकलीफ है, ये पूरी तरह से आप इस तरह से आप मलेंगे तो आप देखेंगे कि 5 मिनट के अंदर ही आपको आराम आना शुरू हो गया। इसमें आप मटर के दाने जो होते हैं, जो हम लोग कुलचे मटर वाले मटर होते हैं, ये इस तरह के जो मटर के दाने होते हैं, ये आप साथ में कलाई पर लगा सकते हैं। देखिए मैं एक बारी आपको दिखा भी देता हूँ। ये डॉक्टर टेप आपने इस तरह से ले ली, इसमें 1 इंच वाली डॉक्टर टेप लेनी चाहिए। अब इसमें 3-4 मटर के दाने आपको लगाने हैं। ये मैंने यहाँ पे 5 मटर के दाने लगा लिए। ये इस तरह से टेप पर लगाने हैं, ठीक है। अब देखें ये बैक साइड पर ऐसे, ये इस तरह से लगाएंगे तो सर्वाइकल में आराम आएगा। जिनको लोअर बैक की प्रॉब्लम है उनको यही मटर की टेप जो है ये फ्रंट में लगानी है इस तरह से।
और अगर कमर में भी दर्द है और गर्दन में भी दर्द है तो एक टेप आगे और एक टेप पीछे लगानी है। ये जो मैंने आपको बताया, जो रिस्ट की मसाज करनी है वो 1 से 2 मिनट तक करनी है। और जो मटर की पट्टी बताई है, ये मटर की पट्टी आपको 6 घंटे से लेके 12 घंटे तक लगानी है। अब पूछा गया है न्यूमरोलॉजी कोर्स इन पुणे अरेंज करिए, तो कोशिश करें कि हम जल्दी से करें। और पूछा गया है कि स्केच कलर थेरेपी का कोर्स पुणे में करें, तो स्केच कलर थेरेपी यानी हाथों पर स्केच पेन से रंग लगाकर उपचार करने की जो पद्धति है, इसकी ट्रेनिंग ऑनलाइन हमारे पास अवेलेबल है www.jagmohansachdeva.com वेबसाइट पे। और दोस्तों बहुत सारे उपचार हमारे जो YouTube चैनल है जगमोहन सचदेवा के नाम से, उस पे भी बहुत सारे उपचार के वीडियोस दिए हुए हैं। आप वहां पे भी काफी वीडियोस देख सकते हैं और बहुत सारी प्रॉब्लम्स का उपचार वहां पे देख सकते हैं। यहाँ पे सवाल है कि मेरी वाइफ को प्रॉब्लम है, वो नीचे बैठ नहीं सकती, तो प्रॉब्लम कहाँ है ये मेंशन साथ में करिए कि कमर में दर्द है उसकी वजह से नहीं बैठ सकते, कि घुटनों में दिक्कत है उस वजह से नहीं बैठ सकते, तो उसे साथ में आप एक बारी मेंशन करिए। सारू गुप्ता जी ने पूछा है कि अगर अर्टिकेरिया की प्रॉब्लम है तो क्या करें। ओके, अर्टिकेरिया यानी जिन लोगों को स्किन पे रैशेस हो जाते हैं, लाल लाल रंग के, वो कहते हैं ना चकत्ते पड़ जाते हैं लाल लाल रंग के पूरी बॉडी में धीरे धीरे, और खूब खुजली होती है और कईयों में वो रेड रैशेस बहुत प्रोमिनेंट हो जाते हैं। इसमें भी मैंने देखा है लोगों को एंटी एलर्जी मेडिसिन खानी पड़ती है। इसके लिए मैं आपको 2 उपाय बता रहा हूं। सबसे पहला उपाय, आपको वॉयलेट कलर का पिरामिड लेना है, एक शीशे के ग्लास में पानी भर लेना है, इस पिरामिड को उसके ऊपर रख देना है। वॉयलेट कलर जो होता है ये आकाश तत्व का होता है, हमारी पूरी बॉडी की स्किन को हील करता है। साथ ही साथ में आपको क्या करना है, ऑरेंज कलर का पिरामिड लेना है, इसको एक शीशे के ग्लास पे रखना है और उसके पानी को चार्ज करके पीना है। यह क्योंकि ये वाटर एलिमेंट का होता है। तो जब आप वाटर एलिमेंट, क्योंकि देखो अर्टिकेरिया क्या है, रेड, रेड क्या है, रैशेस, रेड, जब भी हमारा हाथ किसी गर्म चीज को छुएगा तो रेड हो जाएगा। यानी जब रक्त में हीट बढ़ जाती है, टॉक्सिक हीट बढ़ जाती है, एलर्जेंस हो जाते हैं, तभी यह अर्टिकेरिया की प्रॉब्लम होती है। तो वॉयलेट एंड ऑरेंज ये 2 पिरामिड का पानी पीने से अर्टिकेरिया की समस्या में बहुत आराम आता है। इसके साथ में आपको 3 पॉइंट हैं जिन पर मैग्नेट लगाने चाहिए। उन 3 बिंदुओं की लोकेशन को सबसे पहले मैं आपको क्लियर करता हूं। देखिए मिडिल फिंगर है, मिडिल फिंगर में 1, 2 और 3, ये देखिए ये 2 बिंदु मैंने यहां बताए। देखिए इंडेक्स फिंगर वाली साइड में है ये दोनों बिंदु, अगर ऐसे करेंगे तो ये इंडेक्स फिंगर वाली साइड में है, और एक बिंदु यहाँ मिडिल फिंगर वाली साइड में है, जॉइंट के एकदम पास। एक बिंदु ये और 2 बिंदु ये, दोनों हाथों पर ये 3-3 बिंदु लगाने हैं। किस तरह से लगाने हैं मैं आपको अभी बताता हूँ। ये रिची कोहली जी ने जो कहा है ना, एलर्जिक स्नीजिंग होती है, आप इस वीडियो को, जब ये वीडियो खत्म होगी तो पूरी शुरुआत से देखिएगा। इसकी शुरुआत ही हमने वहां से की है। जिन लोगों को छींके आती हैं, एलर्जी है, नाक में इरिटेशन होती है, खूब स्नीजिंग रहती है, एंटी एलर्जी मेडिसिन खानी पड़ती है, तो एकदम बिगनिंग में मैंने वही बताया। तो ये देखिए, एक यहां पर येलो मैग्नेट, दूसरा येलो मैग्नेट यहां पे, और तीसरा येलो मैग्नेट यहां पे। और यहां पर युक्ता जी का फीडबैक भी आया है कि उन्होंने ऑरिकुलर थेरेपी का ट्रीटमेंट इस्तेमाल किया है और उससे शियाटिका के और माइग्रेन के पेशेंट्स पे बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिला है। तो दोस्तों मेरा ये भी मानना है कि एक ऑरिकुलर थेरेपी ऐसी पद्धति है जो हर घर में एक व्यक्ति को जरूर आनी चाहिए, क्योंकि जब आपको ऑरिकुलर थेरेपी आती होगी तो शायद 70% ऑफ द मेडिकल एक्सपेंस आपका
बच सकता है। जो जनरल जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उनको आप इस ऑरिकुलर एक्यूप्रेशर की विद्या से काफ़ी हद तक आराम दिला सकते हैं। राज ए गुप्ता जी पूछ रहे हैं वेयर इज योर सेंटर। तो हम लोग का सेंटर दिल्ली में भी है, बॉम्बे में 12 और 13 अक्टूबर को हमारा सेंटर ओपन हो रहा है, जहां रेकी फर्स्ट सेकंड डिग्री की जो ट्रेनिंग है सिर्फ 2100 में प्रोवाइड कराई जाएगी, और आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर की ट्रेनिंग भी वहां सिर्फ 2100 में प्रोवाइड कराई जाएगी। इसके अलावा जितनी भी बड़ी सिटीज हैं जैसे कैलकाटा है, बेंगलोर है, हैदराबाद है, अहमदाबाद है, पुणे है, इन सब शहरों में भी हमारी ट्रेनिंग्स रेगुलरली चलती रहती हैं। तो आप किसी भी शहर में जो ये मैंने आपको सिटीज बताई हैं इनमें कहीं भी रहते हैं तो अपना नाम रजिस्टर करवा सकते हैं। वहाँ के लिए कंसल्टेशन के लिए भी आप मिल सकते हैं और वहाँ ट्रेनिंग भी प्रोवाइड कराई जाती है। और जितने लोग इन शहरों में नहीं रहते हैं वो भी हमारी ऑनलाइन ट्रेनिंग अटेंड कर सकते हैं। ये ऑनलाइन ट्रेनिंग्स हमारी जो वेबसाइट है jagmohansachdeva.com उस पर अवेलेबल है, आप वहाँ पे ट्रेनिंग ले सकते हैं। राज गुप्ता जी मुंबई में अंधेरी ईस्ट में है, तो अभी ये जब वीडियो बंद होगी तो ऊपर फोन नंबर दिए होंगे, उन पे कांटेक्ट करके आप पूरा एड्रेस भी ले सकते हैं, अपनी अपॉइंटमेंट भी बुक करा सकते हैं। गीता जी ने कहा है कि थायराइड की समस्या और हेयर फॉल हो रहा है, तो किस तरह से करेंगे थायराइड का इलाज और किस तरह से रोकेंगे हेयर फॉल को। तो दोस्तों मैं बहुत ही आपको इफेक्टिव ट्रीटमेंट बता रहा हूं आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर और चाइनीज एक्यूप्रेशर को मिलाकर। तो आप इसका उपचार करना शुरू करिए और आप देखिए कि थायराइड में और हेयर फॉल में कितने अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। हेयर फॉल रुक जाएगा, हेयर रीग्रोथ भी होगी और TSH लेवल भी आपका घटना शुरू होगा। और ये आशीष जी ने भी फीडबैक यहाँ पे शेयर किया है कि उन्होंने भी ऑरिकुलर थेरेपी सीखी है और हाइट गेन के पेशेंट्स को भी बहुत अच्छा रिजल्ट मिल रहा है ऑरिकुलर थेरेपी से, और हेयर फॉल में भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिल रहा है। तो देखिए सबसे पहले थायराइड वाले जो सवाल है और फिर हेयर फॉल को रोकने का जो सवाल है, देखिए इस तरह से मेथी की रिंग बनानी है, रिंग फिंगर के मिडिल जॉइंट पर इसको बांधना है, इस तरह से रिंग फिंगर के मिडिल जॉइंट पर इसको आपने ऐसे बांधना है। ये बांधना आपको कहाँ है, दोनों रिंग फिंगर के मिडिल जॉइंट पे। ये हो गया पहला टास्क। इसके बाद आपको सेकंड काम क्या करना है, और ये जो भी मैं मैग्नेट या मेथी बता रहा हूँ ये 6 घंटे से 12 घंटे तक आपको बांध के रखनी होती है। इसके बाद दूसरा काम क्या करना है, ये मैं हाइपोथायरॉयड जिनको है उनके लिए बता रहा हूँ, जिनका TSH लेवल बढ़ जाता है या T3 T4 घट जाता है। इसके बाद आपको चक्रा मैग्नेट लेने हैं 2। ऐसे जब मुट्ठी बंद की जाती है तो ये जो आपकी रिंग फिंगर का ये जो नकल है इसके जस्ट यहाँ पे ये पॉइंट आएगा और ये आपको इस तरह से लगाना है। ये इस तरह से आपको लगाना है। देखिए ये यहाँ पे लगेगा, जिसमें छोटा वाला वाइट मैग्नेट अंदर रहेगा, बड़ा वाला येलो मैग्नेट बाहर रहेगा। ये हाइपोथायरॉयडिज्म के लिए है, जिनको भी हाइपोथायराइड की समस्या है। इसी तरह देखिए ये रिंग फिंगर पे भी ये मुट्ठी ऐसे बंद करेंगे तो ये जो नकल है इसके जस्ट साथ में आएगा, वाइट मैग्नेट विजिबल छोटा वाला और येलो मैग्नेट विजिबल बड़ा वाला, इसे चक्रा मैग्नेट कहते हैं। और कई जिन्हें सवाल पूछते हैं तो मैग्नेट, एक ही मैग्नेट बार बार रीयूज किया जा सकता है। तो जैसे आज अगर ये मैग्नेट हमने थायराइड के लिए लगाया 6 से 12 घंटे के लिए, हमें उसके बाद अगले दिन टेप से इसको अलग करके रख लेना है और जब अगले दिन मैग्नेट लगाएंगे तो सेम मैग्नेट को हम लोग यूज कर सकते हैं। दोस्तों आज हमने बहुत सारी बीमारियों को ठीक किस तरह से किया जा सकता है उसके बारे में जाना, सातों चक्रास को कैसे ऊर्जान्वित किया जा सकता है उसके बारे में जाना, और साथ में जाना कि 12 और 13 अक्टूबर को हमारा नया सेंटर बॉम्बे में खुल रहा है जहां रेकी फर्स्ट सेकंड डिग्री की ट्रेनिंग 2100 में, आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर की ट्रेनिंग 2100 में प्रोवाइड कराई जाएगी। जो भी व्यक्ति दोनों ट्रेनिंग को वहां अटेंड करेगा उनको जो ये 7 चक्रा के पिरामिड हैं, इन पिरामिड की एनर्जी को बढ़ाने के लिए जो इनकी एनर्जी को 9 टाइम मल्टीप्लाई करती हैं उनकी जो प्लेट्स हैं ये भी आपको वहाँ पे
कॉम्प्लीमेंट्री मिलेंगी। यहाँ पे सवाल एक और आया है, नेक के बैक साइड में अकड़न रहती है, तो आप इस वीडियो को दोबारा देखिएगा तो राइट कलाई पे किस तरह से अकड़न को आप ठीक कर सकते हैं उसके बारे में बताया गया। अजहर हुसैन जी का कहना है कि फाइब्रोमाइलेजिया हो गया उनकी वाइफ को और फुल बॉडी में पेन रहता है, तो इनकी एक बड़ी डिटेल्स हमें हमारे व्हाट्सएप नंबर पे शेयर करिएगा, तो क्या किस तरह से उपचार हो सकता है मैं उसे बता दूंगा। सर जी मैं रेकी सीखना चाहता हूँ, फीस एंड टाइम ऑफ द कोर्स। पवन कुमार जी अगर 12-13 को आप बॉम्बे में सीखते हैं तो रेकी फर्स्ट और सेकंड डिग्री आप सिर्फ 2100 में सीख सकते हैं, और दिल्ली में भी ये ट्रेनिंग होने वाली है। और कोई व्यक्ति जो दिल्ली, बॉम्बे या जिन शहरों में हम विजिट करते हैं वहां नहीं भी रहते तो ऑनलाइन ये ट्रेनिंग अवेलेबल है, तो वहां पे भी आप इसे अटेंड कर सकते हैं। विल बी कॉन्फिडेंट गिविंग ट्रीटमेंट टू अदर्स आफ्टर अटेंडिंग दिस मुंबई ट्रेनिंग। यस डेफिनेटली स्नेहा जी, आप ये ट्रेनिंग अटेंड करके दूसरों का भी उपचार कर पाएंगे, अपनी फैमिली मेंबर्स का भी उपचार कर पाएंगे, क्योंकि ट्रेनिंग के बाद हम लोग आपको अपने व्हाट्सएप ग्रुप में भी जोड़ लेते हैं, ताकि लाइफ टाइम तक अगर आपकी कोई क्वेरी उस ट्रेनिंग से रिलेटेड है तो वहां पर हम आपको यह ट्रेनिंग रिजॉल्व कराते रहते हैं। तो पवन कुमार जी रेकी सीखना चाहते हैं, उसकी फीस, टाइम, कोर्स ये सब पूछना चाहते हैं, तो अब इस ट्रेनिंग को मैं यहाँ पे इस वीडियो को एंड करने वाला हूँ। इस वीडियो के ऊपर फोन नंबर्स मेंशन है, वहां कॉल करके आप इस ट्रेनिंग की सारी डिटेल ले सकते हैं। दोबारा पुनः जल्द मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए मैं जगमोहन सचदेवा आप सबसे विदा लेता हूं। नमस्कार।